So hi guys and welcome back to another video. I am Lukesh and this video is all about my RTR 200 की फिफ्थ फ्री सर्विस. यस, मेरी बाइक की जो फिफ्थ फ्री सर्विस है वो कंप्लीट हो चुकी है एंड जो टैपर्ड नॉइस का इशू आ रहा था वो भी सॉल्व कर दिया गया है. तो इस वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिए, काफ़ी यूज़फुल होने वाला है आपके लिए. एंड क्या क्या हुआ फिफ्थ फ्री सर्विस में, क्या क्या पार्ट्स हमने चेंज किए, वो सब मैं आपको दिखाने वाला हूँ इस कंप्लीट सर्विस वीडियो में. तो चलिए शुरू करते हैं. सो एज यू कैन सी गाड़ी अब जो है रैम्प पर चढ़ चुकी है एंड अभी ऑन किया है गाड़ी को. पहले ऑयल चेंज वगैरह होगा, उसके बाद जो हमारा मेन इशू था टैपर्ड नॉइस का वो सॉल्व होने वाला है. तो लेट्स सी. एंड ये अपना ऑयल ड्रेन हो रहा है नीचे से. और देखो कौन है, ये रहे शरफुद्दीन भाई जो फर्स्ट सर्विस में इन्होंने सर्विस की थी अपने बाइक की. एंड आज फिफ्थ सर्विस है गाड़ी की, फिफ्थ फ्री सर्विस. तो वो भी बहुत ज़्यादा अच्छी होने वाली है. अभी ऑयल पूरा ड्रेन हो गया है तो ऑयल फ़िल्टर भी जो है चेंज होने वाला है. पुराना ऑयल फ़िल्टर निकाल के हम नया ऑयल फ़िल्टर लगाएंगे. एंड ऑयल भी मैं सेम वही यूज़ करने वाला हूँ. TVS का जो ट्रू फोर्स सिंथेटिक ऑयल है 1.2 लीटर्स जाता है पूरा, वही हम यूज़ करने वाले हैं. और ये गया अपना नया ऑयल. मैंने थर्ड सर्विस के टाइम पे ऑयल चेंज किया था. अभी ये फिफ्थ सर्विस है तो काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया है. गियर शिफ्टिंग वगैरह भी हार्ड हो गया था. तो होपफुली अब सब ठीक हो जाएगा. गाड़ी भी चली है अराउंड 4900 किलोमीटर्स, मतलब ऑलमोस्ट 5000 चल चुकी है गाड़ी. एंड 1 साल भी होने को आया अभी गाड़ी को. तो अभी अपना फ्रंट ब्रेक पैड क्लीन होने वाला है, उसके बाद रेयर ब्रेक पैड क्लीन होगा. और एट द फ्रंट और रेयर दोनों ही ब्रेक पैड्स क्लीन होके अपने जगह पे लग चुके हैं. अभी हम देखते हैं नेक्स्ट क्या करने वाले हैं. चेन सेटिंग करने वाले हैं, मतलब चेन का स्लैक एडजस्ट करने वाले हैं. चेन ज़्यादा टाइट भी नहीं होनी चाहिए और ज़्यादा लूज़ भी होनी चाहिए, वो हम अभी एडजस्ट करेंगे. लूज़ है अभी, हाँ थोड़ा सा लूज़ है. ठीक है, अभी परफेक्ट लग रही है. सो अभी साइड पैनल्स हम ओपन कर रहे हैं, बैटरी चेक करेंगे. बैटरी का वोल्टेज वगैरह सब ठीक है कि नहीं चेक करेंगे. और ये पहली बार अपना टैंक जो है निकल चुका है. एंड ये रही चैसी. अजीब लगती है गाड़ी ऐसे देखने में. ये जो है रेड पार्ट जो है आप देख रहे हो इंजन के ऊपर, ये अभी निकलेगा. एंड फिर टैपेट का जो क्लियरेंस है वो एडजस्ट करेंगे. अभी बैटरी का वोल्टेज चेक कर रहे हैं, कितना होना चाहिए वोल्टेज बराबर आ रहा है. अभी बराबर आ रहा है ना. बराबर वोल्टेज आ रहा ये जो है 13.24 दिखा रहा है अभी. है. बाकी गाड़ी चालू होने के बाद 14 पॉइंट कुछ 20-25 ऐसा जाना चाहिए. 1400 के ऊपर जाना चाहिए. अच्छा, तो अभी टाँकी उतारे तो चालू कर नहीं सकती इसको. हाँ. टाँकी लगाने के बाद अपन चार्जर उसका चेक कर देंगे, चार्जर बराबर काम कर रहा है कि नहीं कर रहा. बैटरी ओके बता रहे हैं इसको. अच्छा, अभी ओपन कर रहे हैं एयर फिल्टर का. मतलब अभी तो ख़राब हो ही गया होगा शायद से वो, बिकॉज लास्ट टाइम भी मैंने देखा था ख़राब हो चुका था वो. ख़राब हो गया, बहुत ख़राब लग रहा है. सो नया एयर फिल्टर तो डालना ही पड़ेगा बिकॉज ये बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है. ऑलमोस्ट 1 ईयर हो ही चुका है. तो जब तक नया एयर फिल्टर आता है मैं आपको सर्विस सेंटर दिखा देता हूँ. एज यू कैन सी काफ़ी बड़ा जो है एरिया है, सब रैम्प पर है स्कूटीज़. यहाँ पर स्टोरेज है स्पेयर पार्ट्स वगैरह का. एंड ये रहा वेटिंग एरिया. यहाँ पर रिसेप्शन पर आप जाके बुकिंग कर सकते हो आपके सर्विस का या जो भी इश्यूज़ है. एंड बाहर की तरफ भी जो है काफ़ी ज़्यादा स्पेस है पार्किंग वगैरह के लिए. सो बहुत बड़ा है ये त्रिविक्रम TVS सर्विस सेंटर. एंड अपना एयर फ़िल्टर जो है आ चुका है.
भाई कितने का है एयर फिल्टर नया? 251 रुपीज़ का है नया एयर फिल्टर। ये आप फ़र्क देख सकते हो, नया एयर फिल्टर कुछ इस तरह और पुराना कितना गंदा हो चुका है। गंदे एयर फिल्टर की वजह से भी आपके गाड़ी के परफॉर्मेंस में इफेक्ट हो सकता एवरेज है। में पिकअप में समय तक माइलेज पिकअप में ये सब बोल रहे सर सुन भाई। एवरेज में कम मिलेगा, पिकअप कम मिलेगा, जैसे लग रहा गाड़ी आपको दब के चल रही गाड़ी हाँ। बंद होने का, ये सब इशू चालू हो जाएगा अगर एयर फिल्टर चौकअप रहेगा तो। बहुत सही बोला है, और टाइम होते ही चेंज कर दीजिए, बिकॉज एक एक पार्ट जो है रिस्पॉन्सिबल है आपके गाड़ी के परफॉर्मेंस के लिए। प्लग क्या बोलते हैं फर्स्ट सर्विस डाले थे ना अपन, हाँ चेंज किया था हमने। बाकी भी इसमें डस्टिंग वस्टिंग कुछ ऐसा नहीं नहीं है बराबर। है। क्या पहले प्लग चेक कर लेंगे कैसा क्या है उसका। हाँ प्लग भी मेरे हिसाब से बराबर है, प्लग भी क्या है इसको खाली अपन क्लीन करके वापस लगा देंगे। बराबर है, मतलब चेंज करने की ज़रूरत नहीं। इंजन का टॉप कवर ओपन कर रहे हैं, ये जो रेड कलर का पार्ट दिख रहा है आपको उसे टॉप कवर कहते हैं। ओपन करके फिर टैप अपनी सेटिंग करेंगे। हाँ और कोई गाड़ी आई थी क्या, मतलब 200 जिसका ये इशू था टैपेट का? कैसा रहता है ये कंपनी जो अपनी है ना फ्री सर्विस में, हाँ। लास्ट सर्विस में हाँ चेक करना ही रहता है अपने को, पढ़ करना ही पड़ता है। अच्छा वो आवाज़ आता है हाँ हाँ अपनी तरफ से रूल्स है, वो चेक कर लेना चाहिए कोई इशू नहीं इसमें। हाँ यूज़ करने के ऊपर भी होता है ना, यूज़ करते अपने करते तो उसमें क्लियर तो आ रही है। तो ये जो आप चार देख रहे हो, ये साइड पे दो और ये साइड पे दो है, उसको टैपेड बोलते हैं। और ये जो क्लियरेंस है, मतलब ये जगह इनके बीच की जगह एडजस्ट करनी है ना। हाँ ये हाँ इसके लिए सबसे पहले अपने को हाँ इसका हेड ब्लॉक जो है उसको टॉप पे लेना पड़ेगा। हम्म, इसको अपन पहले घुमा के हाँ टॉप पे लेंगे, तो इसका पोजीशन देखेंगे हेड का किधर है टॉप हाँ। पिस्टन का, उसके बाद ही ये सेटिंग होता है। तो अपन इसको पहले टर्न ले लेंगे, हाँ। तो ये एग्जॉस्ट वाला जो इनलेट साइड का वॉल है वो हाँ। दबेगा, ये दबा ओपन हुआ, अभी इनलेट के साइड आएगा एग्जॉस्ट के साइड, ये आ गया अपना थोड़ा सा, ये आ गया प्रॉपर अपना टॉप पे आ गया टाइमिंग, जिसको जो ब्लॉक पिस्टन भी टॉप पे आ गया, हाँ। सब टॉप आ गया। तो यहाँ पे अपन क्लियर अब देखेंगे इसमें कितना गैप है, वो हिसाब से अपन सेटिंग कर लेंगे इसको। ओके मेरे को इसमें गैप दिख रहा है, इसके बाद भी मैं गेज लगा के मैं चेक करूँगा, इधर भी चेक करूँगा। हाँ ये इजीली जा रहा है, थोड़ा सा सेटिंग करना पड़ेगा, हाँ। थोड़ा टैग जाना चाहिए था ऑलमोस्ट, मतलब लूज है। लूज है ऐसा आप बोल रहे हो? हाँ लूज है ये, अच्छा थोड़ा तो इसको सेटिंग करेंगे अपन फिर देखा। ये आपका ये है क्या मेजरमेंट करने का, इससे करते हैं? हाँ बस इससे करते हैं। हाँ। आता है इसका पूरा गेज आता है, उसमें से मैं एक एक डाल दिया, अच्छा ढूंढना पड़ता है। हाँ हाँ हाँ। ये हो गया लूज ऊपर वाला। तो अभी जो है जो लूज़ था उसे हम टाइट करेंगे, फिर वो जो हमने लगाया था चीज़ वो ज़्यादा मतलब हिलनी नहीं चाहिए टैपेट के इसमें डाल के। यानी ज़्यादा लूज भी नहीं आता, मीडियम आना चाहिए वो। हाँ। देख लेंगे, एडजस्ट कर लेंगे। ये अपना हो गया प्रॉपर सेटिंग, हाँ। ये पूरा जाम हो गया ये, तो प्रॉपर अपना गैप कम हो गया इसका हाँ। एक वाला। अब ये वाला कर लेंगे, फिर दो सकते इधर आ गया तो इसको बराबर अभी इसको सेटिंग नहीं किया, ये हाँ। कितना इजीली आ रहा है, हाँ ये इजीली आ रहा है। तो इसको अपने पहले सेटिंग करेंगे। तो ये हर गाड़ी का मतलब होता होगा हाँ ऐसा? लास्ट सर्विस में सब गाड़ी का चेक होता है। मतलब ऐसा 4-5 हज़ार के बाद करना ही पड़ता है एडजस्ट? हाँ, करना पड़ेगा। अच्छा ये हो गया अपना प्रॉपर सेटिंग। ये भी हो गया अभी तक। ये दो बच गया, ये दो भी ऐसा ही यूज़ है। हाँ दोनों को भी यूज़ करते हैं। कोई नया गाड़ी का मतलब टाइट ही होगा ना, टाइट कोई ही होगा। नई गाड़ी होगी तो इसका। इसका कुछ चलने के बाद फिर जाके लूज होएगा वो। हाँ तो अगर कोई RTR 200 ओनर्स देख रहे तो ध्यान रखो ये चीज़, आपकी अगर नई गाड़ी होगी तो आपको इशू नहीं आने वाला है ये, पर अगर 4-5 हज़ार किलोमीटर चल जाएगी गाड़ी तो टैपेट का एक बार ये चेक कर लेना
ये सब लोग नहीं कर सकते क्योंकि इस पर टाइमिंग जब तक अगर प्रॉपर नहीं पकड़ेंगे टाइमिंग हाँ प्रॉपर ये वॉल का डिस्टेंस पता नहीं चलेगा। इसलिए मैं कुछ थोड़ा मुझे हमेशा करता है, इसको मेरे का एक्सपीरियंस है, इसको मैं वो कर लेता हूँ। हाँ तो ये तो मैं खोल के यहाँ का उसको देखना पड़ता है ताकि आप लोग को अगर करना है तो यहाँ से पहले इसको ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर अगर लाइट मारेंगे तो यहाँ पे एक ब्लू कलर का मार्किंग दिखेगा, वो टॉप अच्छा। पोजीशन बताता है अंदर। अच्छा हाँ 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 मार्किंग तो दिख तो रही है, अभी देखते हैं टॉर्च लगा के। यहाँ पे मार्किंग आ गया, ये टॉप पोजीशन बताता है। हाँ ये जो आप मार्किंग देख रहे हो अंदर ब्लू कलर का, हाँ ये टॉप दिखा रहा है, ये आपने जो एडजस्ट किया ये ना एडजस्ट किया यहाँ से। हाँ और सेकंड ये चीज़ देखना अपने को, यहाँ पे रखना है, ये पोजीशन पे रखना है इसको मार्किंग को। तो ये देख के उसके बाद टैपिंग सेटिंग करेंगे अपन। अच्छा नहीं तो कितने लोग होते हैं जो एग्जॉस्ट वाला वॉल जो है ना हाँ। वो खुला रहेगा, उस पर करेगा तो प्रॉपर सेटिंग वो सेटिंग करने के बाद ज़्यादा या तो लूज हो जाएगा या तो फुल टाइट हो जाएगा, उस पर अपना गाड़ी प्रॉपर चलेगी नहीं। इसको टाइमिंग लेने के बाद ये मार्किंग सब चेक करो, मार्किंग ये वाली ऐसी होनी चाहिए, यहाँ ये मार्किंग यहाँ ब्लू पे वाली टॉप पे ही दिखेगी आपको। यहाँ पे दिख जाएगी। हाँ तो अपने को करते करते ये हो गया, इसको जैसे इधर खोलते नहीं वहीं से अपन हाँ हाँ वॉल की जगह से अपन पता कर लेते किधर का है। जो नए लोग उसको थोड़ा सा परेशानी होती है इस पर। और एक चीज़ उससे भी ईजी और होएगा, एक चीज़ और बता देता मैं। हाँ। खोल के अपन देख लेंगे पिस्टन टॉप पे है कि नहीं। हाँ तो सबसे पहले यहाँ पर एक कलर खोल लेंगे, वहाँ से भी पिस्टन अपना ऊपर है कि नहीं वो पता चल जाएगा। हाँ तो आज बहुत कुछ सीखने को मिला है मुझे सरफुद्दीन भाई। मैं यहाँ पे देखेंगे तो आप पिस्टन को वो मार्कर देख रहा है काला काला करके। हाँ अभी इसको ड्राइवर डालेंगे तो ये टचिंग होएगा। अगर टाइमिंग पिस्टन नीचे जाएगा, मैं करके दिखाता हूँ। पिस्टन हाँ डाल के रखो अंदर, ऐसा डालो, उसको टच करो अंदर, टच करके रखा है। हाँ ऐसा ऐसा करो ना। एक मिनट छोड़ो आप, एक मिनट मैं बताता हूँ। हाँ ऐसा करो, देखो टच हो रहा है, हाँ टच हो रहा है ना। यस एक मिनट उसको निकालो, निकाल दो इसको, निकालो। हाँ अभी देखो नीचे पिस्टन नीचे चला गया। अभी यहाँ पे टपिट सेटिंग करेंगे प्रॉपर होएगा नहीं, गया नीचे, हाँ जा रहा है नीचे पूरा। पूरा नीचे गया, निकालो अपने को वापस निकालो। वो इसलिए मार्किंग दिया है, मतलब मार्किंग दिया कि ये लेके ही अपन प्रॉपर हाँ। सेटिंग कर सकते हैं, तो इसे बराबर सेटिंग होगा। अभी देखो अभी ऊपर आ गया। बराबर, अब जा नहीं रहे। ये करने का ये नए लोगों को 3 चीज़ देखना पड़ेगा उनको, एक ये, हाँ दूसरा वो उधर का, तीसरा ये मार्किंग। 3 बराबर। कर हमेशा करते करते ये पड़ेगा तो अपने खाली एक मार्किंग से अपना काम चल जाता है। देखने में लगता है इजी, मगर उसको करने के लिए बहुत ही अपना ये लगता है। हाँ टाइम भी बहुत लगता है, मेहनत भी। तो देखो आपको इतना ज़्यादा वैल्यूएबल नॉलेज मिल रहा है, ऑल थैंक्स टू सरफुद्दीन भाई। तो प्लीज़ इसे देखकर ही मतलब आप करने चाहिए। घर पे तो बिल्कुल ट्राई मत कीजिए, घर पे करने वाली चीज़ है ही नहीं। कर सकते हैं बट ये सब लेना हाँ पड़ेगा, बहुत proper आपको setting करके लेंगे तो ध्यान रखना होगा इन चीज़ों का। इससे अच्छा आप उस टाइम पे अपना गाड़ी भी चालू नहीं हो सकता। नहीं। वॉल टच हो गया ना, हाँ। गाड़ी बंद हो जाएगी। जो भी चल रही थी वो भी गाड़ी बंद पड़ जाएगी। तो इसको प्रॉपर ही टॉप पे लेने के बाद ही सेटिंग कर सकते हैं। हाँ तो आज बहुत कुछ अच्छा हो गया। टैपेट का भी अपना एडजस्ट हो गया, एयर फिल्टर चेंज किया है, ऑयल चेंज किया है, तो गाड़ी एकदम ऑलमोस्ट नई बोल ही सकते हैं गाड़ी को। देखते हैं कैसा डिफरेंस फील होता है अभी। तो अभी अपना टैपेट का जो सेटिंग है वो हो चुका है। ये सील है टॉप कवर का, और अभी होने के लिए रुकता है वो, हाँ और नहीं आएगा। अभी ये जाएगा टॉप कवर। इसने बहुत हमें परेशान किया था निकालने के लिए। बट लग जाएगा इजी। हाँ अभी बहुत फटाफट हो गया लग के, निकालते टाइम बहुत टाइम लग गया था क्योंकि चैसी की वजह से बहुत कम जगह है उसे निकालने के लिए। और फाइनली अपना जो है टैंक भी जगह पे लग चुका है, सब अब हो चुका है ऑलमोस्ट सारा काम। सब फिट कर रहे हैं हम अब वापस। चालू होने के बाद चेंज होता है बराबर। अभी चार्जर बैटरी दोनों भी ओके है। हाँ
तो ये जो प्ले था ये काफ़ी ज़्यादा लूज़ था, तो ये भी हमने एडजस्ट कर दिया। अभी देखो हिल नहीं रहा ज़्यादा, मैं तो बहुत ऐसा होता था। छोटा सा टेस्ट राइड लेके आएंगे, देखेंगे कुछ इश्यूज़ वगैरह है क्या, एंड देन सर्विस इज कम्प्लीट। कैसा है प्रॉपर सब? वो आवाज़ का है कुछ नहीं ना? देखो एक रोड मार्केट। हाँ देखते हैं। सो गाइस सर्विस पूरी हो चुकी है, अब गाड़ी वॉशिंग को दी है और मेरे को थैंक्स करना है सरफुद्दीन भाई को। बहुत ही अच्छे से सर्विस की है इस टाइम भी, पहली बार भी बहुत अच्छा किया था। एंड इस टाइम बहुत सारे काम हो चुके हैं, मतलब टैपेड नॉइज़ वगैरह सब सॉल्व हो चुका है और गाड़ी एकदम अभी परफेक्ट लग रही है, कुछ इशू लग नहीं रहा है चलाते हुए। तो थैंक यू सो मच भाई। और अगर आप यहाँ पे आते हो त्रिविक्रम TVS में तो ज़रूर इनसे सर्विस कराइए, बहुत ही अच्छे से सर्विस कराते हैं। तो थैंक यू भाई वंस अगेन। एंड ये रहा अपना फाइनल बिल, क्या क्या कॉस्ट लगी है वो हम देखते हैं एक एक। सबसे पहले इंजन ऑयल है अराउंड 665 रुपीज़, ऑयल फिल्टर है 35 रुपीज़, फिल्टर होल्डर मतलब अपना एयर फिल्टर 212 रुपीज़ और कंज्यूमेबल्स लुब्रिकेंट्स 60 रुपीज़। GST जो हमें लगा है वो है 175 रुपीज़ और जो टोटल बिल की कॉस्ट है फिफ्थ फ्री सर्विस वो है 1149 रुपीज़। ऑलराइट गाइस, सो दैट्स इट। ये था मेरे बाइक की फिफ्थ सर्विस के बारे में एक छोटा सा वीडियो। अगर आपके वीडियो ज़रा भी यूज़फुल लगा तो प्लीज़ लाइक देना, कमेंट सेक्शन में बताना कि आप और कैसे वीडियोस देखना पसंद करोगे। एंड स्पेशल थैंक्स टू त्रिविक्रम TVS सर्विस सेंटर जिन्होंने मेरी काफ़ी हेल्प की इस पूरे प्रोसेस में, मेरे सारे इश्यूज सॉल्व किए। सो थैंक यू सो मच। तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय एंड राइड सेफ। चलो बाय।